फिर से धन्यवाद करते हुए हम अपनी बात शुरू करेंगे देखिए जो नेशनल मीडिया की ओर से पहले तो मैं ये स्पष्ट करना चाहता हूँ कि तरह तरह की खबरें फैलाई जा रही हैं, कि भाई आंदोलन समाप्त हो गया जैसे कि कहा जा रहा है सवाल यह है कि आंदोलन एज इट इज जारी है वो चल रहा है दोनों बॉर्डरों के ऊपर लगातार किसानों की ट्रॉलीज आ रही हैं किसी तरह की जब तक कोई हमारी मांग सरकार मानती नहीं तब तक आंदोलन स्थगित करने की कोई सवाल ही नहीं उठता एक तो मैं ये बात क्लियर करना चाहता था सभी देश विदेश के अंदर बैठे हमारे किसान भाई इस बात को थोड़ा ध्यान से सुन लें कि जो कई तरह के मीडिया के साथ के जरिए ये गलत अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि आंदोलन समाप्त हो गया आंदोलन स्थगित हो गया आंदोलन खत्म हो गया ऐसा कुछ नहीं है दोनों बॉर्डरों के शंभू बॉर्डर और खिनौरी बॉर्डर के ऊपर आंदोलन उसी तरह जारी है इससे बढ़कर और भी जगहों पर आंदोलन जारी है जैसे हरियाणा के अलग अलग जगहों पर के ऊपर आंदोलन जारी है अगर सरकार ऐसी अफवाहें फैलाती है तो उनसे ये पूछो कि हरियाणा के अंदर आपने जो एमरजेंसी जैसा या कर्फ्यू जैसा माहौल बना रखा है वो क्यों बना रखा है उनको छोड़े एक बार लोगों को पता चल जाएगा कि आंदोलन हो रहा है या नहीं हो रहा पूरा देश उबल रहा है हरियाणा इस आंदोलन के साथ जुड़ रहा है दो दिन पहले हरियाणा के किसानों के ऊपर लाठी चार्ज हुआ जिसकी हम आज की पीसी के माध्यम से जोरदार शब्दों से निखेधी करते हैं। और दूसरी बात है। आज का जो प्रोग्राम था वो ये था कि कल पीसी में परसों पीसी में दो दिन पहले से ये बात चल रही थी कि हम 25 को दोनों बॉर्डरों के ऊपर एक्सपर्ट्स को बुलाकर जिनको जिनकी पूरी जानकारी हो डबल यू के मामले में उनको बुलाया जाएगा सभी किसानों को जागृत किया जाएगा सभी किसानों को बताया जाएगा और इस कन्वेंशन के माध्यम से हम भारत सरकार से ये मांग करेंगे कि वो कृषि क्षेत्र को डबल टी से बाहर निकालें ये मांग हम नहीं करते पहले से यही हमारे जो सत्ता में बैठे लोग हैं भाजपा खुद ये यही मांग करती रही है हाथ में पकड़कर पार्लियामेंट के पास भी जाती रही है और अखबारों में बहुत सारी इनकी खबरें अब भी है मिल सकती हैं जहां इन्होंने ये मांग की है कि भारत डब्ल्यू टी से एग्रीकल्चर सेक्टर को बाहर निकलवाए तो वही हमारी आज आज की जो कन्वेंशन जो हुई है दोनों बॉर्डरों के ऊपर उनका एक पर्पज मेन यही था कि हमारी बात सरकार के माध्यम से हम डबल यू टी ओ के अंदर ले जाना चाह रहे हैं आज का दिन क्यों चुना गया क्योंकि कल 26 फरवरी को एक बड़ी मीटिंग होने जा रही है डबल यू टी ओ की दुबई के अंदर वो जो मीटिंग होने जा रही है उस मीटिंग से पहले हम हमारी सरकार को ये मैसेज देना चाह रहे थे और वो आज मैसेज दिया है दूसरी बात ये है कि कल हमारा प्रयास ये है कि पूरे पूरे देश देश के किसान, के कि मजदूर पूरे पूरे देश पूरे देश का देश का व्यापारी, छोटा सन्नतकार उन सबको हमारी हाथ जोड़कर निवेदन है भाई कि डब्ल्यू से जब तक देश बाहर नहीं आएगा ये हमारे सारे के सारे कारोबार छोटा व्यापार भी खत्म होगा छोटी संमत भी खत्म होगी किसान भी खत्म होगा और किसान के खत्म होने के बाद मजदूर की मजदूरी भी उसके हाथ से जाएगी। इसके लिए हमारा ये है कि कल का जो दिन तय किया गया 26 फरवरी का पूरे देश के अंदर अलग अलग गांव में अलग अलग जिलों में अलग अलग ब्लॉक स्तर पर डबलूटीओ और उसके साथ कार्पोरेट्स और भारत सरकार इन तीनों का कलेक्टिवली एक बड़ा पुतला बनाकर जगह जगह पर जलाए जाएंगे वो मैं आप सबको निवेदन करना चाह रहा हूँ आपके इस माध्यम से किसान भाइयों को मजदूरों को दुकानदारों और सनतकारों को कि इसके लिए आप सब मैदान में आए और इसको पूरे जोर शोर से उठाएं ताकि भारत डब्लू से बाहर आए ये हमारा आज का जो प्रोग्राम था कल के लिए वो है और आगे सत्ताईस को हमारी बैठक होगी अट्ठाईस को फिर हमारी नेशनल लेवल की बैठकें होंगी सताइस को भी नेशनल लेवल की बैठक होगी दोनों फोरमों की अलग अलग और उसके बाद अट्ठाईस को फिर दोनों फोरम में आप उसमें बैठकर चर्चा करेंगे कि आंदोलन की आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए ये हमारा आज का था किसाना का कहना है कि डबल तो बाहर आने की भी अभी कर रहे हैं क्योंकि जो दुबई के ਜੋ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਨੂੰ ਖੜਫਣ ਦੀ ਚਾਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਜੋ ਵਰਲਡਵਾਈਡ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਡਬਲਯੂਟੀਓ ਦੇ ਬੁਤਲੇ ਹੂਕਾਂਗੇ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦਿੱਲੀ ਵੱਲ ਵੀ ਕੂਚ ਕਰਾਂਗੇ